हर हर महादेव। तो अभी हम सोचे कि 10,000 पेड़ लगाने का, तो हम संडे से काम स्टार्ट करेंगे। अभी ग्लोबली ऐसा हो गया, अभी इंडिया में जैसे देख पा रहे हो इतना इतना बिल्डिंग बन रहा है, तो सब पेड़ सब काट दे रहा है, तो इसके लिए बहुत इफेक्ट हो रहा है। आप लोग रिसेंट डेज देख पा रहे हो कि इंडिया में 50+, कुछ कुछ जगह में 50+ टेम्परेचर हो गया है। तो हम कोशिश करेंगे कि 10,000 पेड़ लगाने का, और आप लोग का प्यार और सपोर्ट चाहिए। आप लोग प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करिए, तो मेरे को भी कॉन्फिडेंस मिलेगा, हम और काम कर पाएंगे आगे जाके। हम 10,000 को 1 लाख कर देंगे अगर आप लोग का सपोर्ट और प्यार रहेगा। प्लीज़ मेरे को सपोर्ट करिए। और एनवायरनमेंट डे में मेरे को ये वाला मिला छोटा सा प्यारा सा, इसको भी बड़ा करेंगे, आप लोग को दिखाएंगे कितना बड़ा होता है। आप लोग प्लीज़ सपोर्ट करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।